हेरे डोला डांट कहार के मेरा पिया दिल से आगे जाती पुलिस कैदियों का पिया दिल से हेरे डोला डांट कहार के मेरा पिया दिल से डोला डांट कहार के मेरा पिया दिल से जिन्होंने भी मेरा 100 रुपए से 10 रुपए से 20 रुपए से 50 रुपए से मान सम्मान किया, सभी का हाथ जोड़ करके तहे दिल से बार बार धन्यवाद करती हूँ। बार बार धन्यवाद। लिखा मेहरबानो, ये कहने लगी कि आते जाते पुलिस कैदियों का ठिया दिखे से और डोला डांट कहार के मेरा पिया दिखे से। अरे सामने मेरे पिया जी बैठे हैं, मुझे अपने पिया से तो बात तो करने दो। कैसे कहने लगी, क्या बताया? मुझे कितने दिन हो गए, मेरी सास ससुर ने मुझे ये कह दिया कि तू अपने घर जा सकती है, जब हमारा बेटा घर आ जाएगा हम तुझे बुला लेंगे। लेकिन एक औरत से पूछिए कि जब उसका पति दूर हो जाता है तो उसके दिल पर कैसी कैसी बीतती है। ऐसे ही आज लक्ष्मी के दिल पर भी गुजर रही थी। कैसे कहने लगी, दूसरी बात मैं तुमसे क्या बताऊं।
ठाट हार के मेरा पिया की कसम। और आदरणीय राजेश सरपंच जी निदाना से वो 500 रुपए से मान सम्मान करते हैं। और आदरणीय विनोद पंघाल जी वो भी हमारे बीच में आए हैं, झज्जर से एडवोकेट हैं, वो भी 500 रुपए से मान सम्मान करते हैं। आदरणीय रोहतास राव साहब जी वो भी हमारे बीच से फरूख नगर से चल के आए हैं, उनका भी मान सम्मान करते हैं। 100 रुपए से वो भी मान सम्मान करते हैं। तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। पुलिस वाले से कहती है कि आप मुझे मेरे पिया से 2 बात करने दो। अगर मैं समझा के देखती हूँ, अगर वो मेरी माने, मैं उनसे ये कहूंगी कि आप इस्लाम धर्म कबूल कर लीजिए। मैं उनसे हाथ जोड़ करके प्रार्थना करूंगी कि वो मेरा कहना मान लेंगे। एक बार मुझे अपने पिया से बात करने दो, चाहे 5 मिनट करने दो, लेकिन करने दो। कैसे कहने लगी, क्या लिखा? पिया की कसम। मेहमानों, रोने लगती है उन पुलिस वालों के सामने। वो लक्ष्मी ये कहने लगती है कि मैं अपने पिया को समझा कर देख लूंगी, लेकिन एक बार मुझे अपने पिया से जाते जाते 2 बात करने दो। कैसे हाथ जोड़ करके प्रार्थना करती है, क्या लिखा चौथी बात के माध्यम से, कैसे तोड़े। यही बात है हुकूमत घोर वाली की। जरूर छक छक कहने, वो छक छक कहने रोने दो रे, छक छक कहने रोने दो। वो छीक कड़े तली किस्मत ने, आज किस्मत ने लाहौर की टीक टीक कड़े तली।
पुलिस कैदियों का पिया की कैसे डोला साठ कहार के मेरा पिया की कैसे डोला साठ कहार के मेरा पिया की कैसे